हेलो कर दो, हेलो कर दो, हेलो कर दो। कैसे देख रहे? हेलो कर दो। वहाँ मत देख, यहाँ देख। हेलो कर दो, निकलेगा। गाइस ये कुत्ता मेरा इतना कटुआ है। काट दे, काट दे, काट दे। हैंडशेकल पहले, हैंडशेक निकलेगा तो देख ले, देख ले। हैंडशेकल गुड, गुड यार, ये तो गुड है, गुड। कट्टू, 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 कट्टू। वहाँ देख, वहाँ देख, वहाँ देख, वहाँ देख पहले, वहाँ देख। मेरे को बाद में करना, पहले वहाँ देख। गाइस इसको पता नहीं क्यों मेरे को काटने में इतना मजा आता है। काट दिया, मार दूंगी मैं। हेलो कर दे, मेरे को बाद में काट, तू हेलो कर दे। जा रही हूँ मैं, गंदा है तू। तो गाइज ये है बिट्टू। मैंने एक वीडियो में इनको इंट्रोड्यूस कराया था। तो ये है बिट्टू। कैसा लगा आपको बिट्टू? और मैंने ये वीडियो बिट्टू के लिए ही डाली है कि मेरा बिट्टू बहुत कटुआ है, ये बहुत सबको काटते रहते हैं। अब एक मैं वीडियो में लक्की के लिए डालूंगी, मतलब लक्की पे डालूंगी। लक्की कैसा है? लक्की बहुत शांत है गाइज। मैं मतलब दूसरी वीडियो डालूंगी तो उसमें बताऊंगी लक्की कैसा है। और ये देखो अभी भी इसको मतलब चैन नहीं है, ये वीडियो भी नहीं बनाने देते हैं गाइस ये मेरे को। अभी मैं अपना काम कर रही थी, स्कूल का काम भी नहीं करने दे रहा, आ गया कॉपी के ऊपर बैठने के लिए। ये बहुत ज़्यादा शैतानी करते हैं क्योंकि ना ये बहुत ज़्यादा बच्चा है, इसको 1 ही साल हुआ है गाइस, पर वो भी अच्छे से पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है इसको 1 साल। देख सकते हैं इसके दांत भी इतने तीखे हैं, ये कांटा बहुत चुभता है गाइस हाथ में। मोबाइल लाइक करना, कमेंट करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखना है इसको, क्योंकि बहुत कम व्यूज़ आते हैं तो अच्छा नहीं लगता है गाइस।